बंगाल में ममता बनर्जी पर बरसे पीएम मोदी। खराब मौसम के कारण नहीं पहुंच सके नादिया। फोन से जनसभा को किया संबोधित। कहा, मोदी के विरोध के लिए रोक रही बंगाल का विकास। महाजंगल राज से मुक्ति दिलाएगी बीजेपी। जी रामजी बिल पर कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान का बड़ा बयान। बोले, बंगाल और पंजाब जैसे राज्यों में मनरेगा में भ्रष्टाचार। नया बिल विकसित भारत की रखेगा नींव। रामजी के नाम पर मिर्ची लगी तो मैं क्या करूं। कोडीन कांड पर तेज हुआ घमासान। योगी सरकार पर अखिलेश का पलटवार। कहा, मेरी तस्वीर तो सीएम डिप्टी सीएम के साथ भी, तो माफिया कौन, बातें छुपा रही सरकार। कोडीन भैया, कालीन भैया, सब पर चले बुलडोजर।